तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो के 13 5G फोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आप एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ ये सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो अब आपको आने पर फोन के सेटिंग में आने बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही तेज हो जाता है। अब आपको ऊपर यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा तो आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। आप मोनो ऑडियो लिख के आपको ओके कर देना है। अब आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका ओप्पो के 13 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरह से आप अपने साउंड प्रॉब्लम को खत्म कर सकते हैं।